दोस्तों मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई दोस्त ठीक होंगे। ये माशाल्लाह जोड़ी खड़ी हुई है हिरन की, जिस पे ने लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। टोर याद रखते दोनों माशाल्लाह हिरन है और खूबसूरत है माशाल्लाह। ये देखें हिरन माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। जिस पे ने लेना है रब्ता करेगा इंशाल्लाह जोड़ी का सौदा इंशाल्लाह कर लेंगे। और खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह दोनों। ये देखें इसका मुँह देखें माशाल्लाह, ये देखें हिरन की तरह है बिल्कुल। और कान इनके देखें माशाल्लाह। टोर ये टोर डो ये देखें माशाल्लाह दोनों खूबसूरत चीज़ें, अलग किस्म की चीज़ें माशाल्लाह। और तो वाला हरान को माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत चीज़ें दोनों। ये माशाल्लाह देखें दोनों खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह बिल्कुल अलग किस्म की चीज़ें। ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत चीज़ें दोनों।